Sarah will be there for 3 weeks, almost a month. So we are excited, and I'm making her do everything in the airport by herself, which is embarrassing because I'm very shy and she's getting scared also. Why are we doing this? I don't know. Because she'll be coming alone by herself while coming back home. To the airport. Yeah, so she needs to learn how to manage everything. So I am teaching her all that while going there. And I earned some money. She shopped something for herself. Which is chewing gum. Yeah. What are you doing? What is that? Outfit idea. We did our baggage claim and then we called our cab guy. Kiki is excited to take pictures and see all these things, constructions here. When we reached Tapovan Ashram, we got a great welcome with warm hugs. Then we went around the campus. Kiki found her a fun place and I got to know that there's a workshop happening with Rajendra Singh Ji, the Waterman of India. I felt destined to be part of the conversations. I was totally inspired by everyone around me. मैं अपने आप को देखता हूं तो मुझे लगता है यार मुझे अंग्रेजी में रिपोर्ट लिखना नहीं आता, मुझे अंग्रेजी में अपना नाम भी लिखना नहीं आता था, जबकि मैंने अंग्रेजी 10वीं क्लास में पढ़ी थी, 10वीं और 12वीं तक भी पढ़ी थी, लेकिन अंग्रेजी मेरा मेरी रुचि का सब्जेक्ट रहा नहीं था। तो जब तरुण भारत संघ हमने बनाया तो थोड़े हमें साधनों की जरूरत होने लगी, यार ये काम करना है तो थोड़े बहुत पैसे तो चाहिए ना भाई। हमें अपना एक तालाब बनाने लगे और एक साल रात दिन मेहनत करके एक तालाब अकेले ने बना दिया। I'm in a place where it is like too beautiful. It's completely dark behind me except this light and I have to carry a torch if I have to walk around. I got a very nice welcome. This is like mitti ka soils bindi. And I have this badge which was given as a welcome thing for me. I loved it. Kiki is somewhere. She's having a lot of fun. I just attended one workshop and it was very inspiring. Tomorrow also there will be one thing. I'll see how much I can take you along. Yesterday I slept very, very late. So now I woke up very late. It's already 10:40. I woke up around 9:30 something. Now I am going for a workshop again. I'm late there. But yeah, I will join the conversation in a while. In the night when I'm walking through this path, I was a little scared of snakes or whatever. We need to have a torchlight to enter and walk this place. But yeah, it's an adventure and it feels so amazing to be here. అది ఇక్కడ రైట్ సైడ్ లో ఉంది చూడు, అది ఇది చాలా బాగుంది. ఇందాక కూడా కిక్స్ घर पे जो भी वेस्ट प्लास्टिक निकलता है वो आप रोड पे फेंक देते,
जिसका डंप गार्ड ज्यादा से ज्यादा बनता है, या कहीं नदी नाले में या वही पानी में जाके अंदर रहने वाले जंगली जानवर को भी नष्ट करता है, हमारे शरीर को भी नष्ट करता है, क्योंकि वो पानी हम ही पी रहे हैं, हर किसी प्रकृति को नुकसान दे रहा है। तो उसको उद्देश्य देखते हुए मैंने उस प्लास्टिक को ज्यादा से ज्यादा 25 रुपए किलो के हिसाब से गाँव में एक शुरुआत की है, जिससे मैं खरीदता उसको। उसको खरीदने के बाद मैं कुछ न कुछ प्रोडक्ट बनाने की मैंने कोशिश की है, कुछ इको ब्रिक बनाए, पिलो बनाए, कुछ टेस्टर बनाए, बट वो इतने सक्सेस नहीं हो पा रहे। मेरे पास दिन ब दिन वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है, जिसको मैं बैल करके फिलहाल एक स्टॉक कर रहा हूँ। फिर आगे जब जैसा प्रोसेस होगा, उसका कुछ नया प्रोडक्ट बनता है, उससे क्या प्रोडक्ट होगा, कुछ आप सबकी मदद से मैं आगे नया काम कर पाऊंगा। मैंने जैसे हमारा जवई डैम दिन ब दिन खाली होता है, तो जंगली जानवरों को पानी पीने के लिए बहुत दिक्कत होती है, तो जो बारिश के पानी का जो ढलान होता है, उसको मैंने एक बड़ी सी लंबी दीवार देके उस पानी को थोड़ा सा रोक दिया। मैक्सिमम उसमें 5,000 लीटर पानी आता है, जिसमें वो पानी 1-2 महीने पड़ा रहता है वो पथरीले भाग पे, तो जानवर कहीं दूर भी नहीं जाता, उसको पानी की दिक्कत नहीं होती और वो पानी आराम से पी सकता है, उसको गर्मी में परेशानी नहीं होती। और जब वो पानी डैम जो ओवरफ्लो होता है तो वो जमीन में जाएगा, जिसका भूस्थल हमेशा रिचार्ज भी होता है। मैंने 1-2 तालाब भी बनाए हैं, तालाब में भी वही सेम अभी नए तालाब है, जिसके वो पानी अभी सूख गया है सूरज की किरणों से। और साथ ही प्लास्टिक का सबसे ज्यादा मेरा प्रोग्राम है कि मैं स्कूलों में जाके सबसे ज्यादा प्रोग्राम करता हूँ और बच्चों को समझाता हूँ कि आप प्लास्टिक कहीं इधर उधर ना फेंके ना कि आप। और मैंने अभी अपने राजस्थान सरकार में एक हर शनिवार को नो स्कूल बैग डे होता है, जिसमें कुछ ना कुछ एक्टिविटी करा दे, तो स्कूलों में मैं जाता हूँ तो मैं उनको प्लास्टिक के प्रति कुछ जागरूकता का संदेश देता हूँ। जलदर्शन का मीनिंग ये है कि जल दर्शन माने जल के ऊपर हम अगर अपना फेस डालेंगे तो हम खुद को ही देख पाएंगे, रिफ्लेक्ट करना। तो हमारा काम का उद्देश्य या फिर मतलब वैल्यू भी वही है कि हम रिफ्लेक्ट कर पाए एक दूसरे को। तो उस जगह से हम कम्युनिटी में कम्युनिटी बिल्डिंग करने के लिए पहले ये सर्वे से शुरू करते हैं, उस जगह से हम ये पहचान मतलब ये जानने की कोशिश करते हैं कि कहाँ पे क्या हालत है वेटलैंड्स का, और उस वेटलैंड्स से जुड़े हुए कम्युनिटी क्या क्या प्रॉब्लम अभी चल रहा है। हम लोग और फैशन चूज करना चाह रहे हैं ताकि लोगों में और स्पेशली बच्चे जो हमारी एज के हैं जेन जी, हमें बहुत ज्यादा शौक होता है कि हम बड़ी बड़ी ब्रांड्स के पास जाएं और उनके कपड़े खरीदें और बस खरीदते ही जाएं। हमें कोई मतलब नहीं होता है कि वो कपड़े आ कहाँ से रहे हैं, खत्म होने के बाद वो कपड़े जा कहाँ रहे हैं। तो ये एनवायरनमेंट के लिए टेक्सटाइल इंडस्ट्री पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा पॉल्यूशन फैलाती है, तो ये जनरेशन उसके बारे में नहीं सोच रही है। तो हम लोग चाहते हैं कि वो थोड़ा माइंडफुल फैशन की तरफ चले जाएं और अननेसेसरी शॉपिंग अननेसेसरी कंजम्पशन ना करें। तो कंज्यूमरिज्म नाम के भूत को खाना देना होता है अननेसेसरी शॉपिंग करना, हम लोग चाहते हैं वो ना हो, तो इसीलिए हम लोग कपड़ों को नया बना देते हैं। अभी हम लोग प्रोटोटाइपिंग स्टेज पे, हमें और वॉलेंटियर्स चाहिए उसके लिए, हम लोग डिजाइनर्स चाहिए, हम चाहते हैं और डिजाइनर्स जो हम में से एक भी जना फैशन स्टडी नहीं करा है, हमें नहीं पता है कि कॉटन का जो कपड़ा होता है उसका फ्लो कैसा होना चाहिए, सिल्क का कैसा, हमें बस ये पता है कि ये जो एनवायरनमेंट के लिए बहुत हार्मफुल होता है और माइंडलेसली कपड़े खरीदते रहना, कपड़ों पर पैसे उड़ाते रहना, ये हेल्दी नहीं होता है, चाहे कपड़े हो गए चाहे जूते हो गए। In the morning today, today we are going for a walk with the waterman of India. जो जानता है ना बिना formal वो बोलने के, जिसके मन में जो हो वो बोलते चलो, ऐसे नहीं कि राजेंद्र सिंह अकेला बोलता जाए। हाँ,
सबको बोलना है, जैसे इन्होंने बोला ना अपने आप से कि परिजात की चाय पियो, फिर मैंने इनसे पूछा, तो ऐसे जिसके मन में जो आए दरवाजे तक अपनी पूरी मन की भड़ास निकाल डालो। पर्वतस्तनमण्डले विष्णुपत्नी नमस्तुभ्यं, विष्णुपत्नी नमस्तुभ्यं, पादस्पर्शं क्षमस्व मे, पादस्पर्शं क्षमस्व मे। भाई जी एक ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे स्लोप्स कम है, देखिए हाँ, यहाँ पे स्लोप्स बहुत स्टीप है, तो उससे वेजिटेशन पे फर्क आता है। भाई जी फर्क आता है, लेकिन देखो ना स्टीप स्लोप पर कितना अच्छा जंगल है, आप वो कंपेयर करिए ना। जो वहाँ के लोकल जो मालधारी लोग हैं उन्होंने कहा कि जब गाय भैंस घास खाती है तो वो घास को पकड़ के से खींचती है, और जो लोकल हिरन वगैरह खाते हैं तो वो घास को ऐसे काट देते हैं, तो उनके खाने के बावजूद जड़ों को नुकसान नहीं होता है। जो गाय भैंस खाती है तो वो खींच देती है तो जड़े निकल जाती है। तो वो और भेड़ और भेड़ और बकरी के जो पैर होते हैं वो बहुत नुकीले होते हैं, वो धरती को भी खत्म कर देते हैं नीचे से, और उसकी जो ग्रास की रूट है उसको बिल्कुल मार देते हैं। गाय तो फिर भी उन्होंने गलत बताया, गाय तक जो घास है वो गाय हमेशा अपने दांतों से काट के खाती है। अच्छा, वो जो बकरी है वो दांतों से खींचती है, तो बकरी और भेड़ वो निकालती है, गाय नहीं निकालती। गाय जैसे जंगली जानवर होता है ना वैसा ही करेक्टर है गाय का। अच्छा, हाँ गाय के करेक्टर में उतना फर्क नहीं है भेड़ और बकरी के में। इसलिए हिंदुस्तान की नहीं पूरी दुनिया की सिविलाइजेशंस की हिस्ट्री यदि आपको जाननी है तो सबसे पहले जब तक ये जो जानवर हैं जंगली जानवर हैं या गाय थी या भैंस थी तब तक वहाँ इरोजन का लेवल बहुत हाई नहीं होता, वो सरवाइव करती रहती है। लेकिन जब वहाँ उनको गाय भैंस के लिए चारा नहीं बचता तो वहाँ पर भेड़ बकरियाँ आती हैं, इंटेंसिव ग्रेजिंग करने वाले जानवर आते हैं, और जब वो इंटेंसिव ग्रेजिंग करने वाले जानवर आते हैं तो वो इलाका डिग्रेडेड बहुत तेज़ी से होने लगता है, और फिर उसके डिग्रेडेशन के बाद वहाँ की मिट्टी कट के नदी में जाती है, और फिर नदी और वो जो धर उसके आसपास की खेती है वो नष्ट होने लगती है। वो कैसे पेड़ है, उन पेड़ों का करेक्टर कैसा है? टॉल, ठीक है, वेरी गुड, थॉर्नी, ग्रीन बीड, जामुन जैसे, और ये फलदार पेड़ है, जामुन है।